मेरे प्यारे जितेंद्र जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। धर्मेंद्र जी, हमसे एक वादा करो, हमें रुलाओगे नहीं। कि धर्मेंद्र जी, हमसे एक वादा करो, हमें रुलाओगे नहीं। हालात जो भी हो, हमें भुलाओगे नहीं। अपनी आंखों में छुपा कर रखोगे हमको और फिर किसी को दिखाओगे नहीं। आई लव यू धर्मेंद्र जी।